الله السميع العليم العظيم الحفيظ بوجه الكريم والسلطان القديم من الرئيس الخبيث المخبص الشيطان اللعين الرجيم وقبيله ونفقه ونفسه وهمزه بسم الله الرحمن الرحيم تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکاروں سلام علیکم طبتم. آج کی گفتگو جو ہے وہ 26 مرحلے میں داخل ہو گئی. جس ہستی کے بارے میں آج گفتگو کرنا چاہتا ہوں ان کو غوث مغرب قطب مغرب کہتے ہیں, الغوث فی المغرب قطب الوقت, حضرت سید ابو الحسن علی بن عبداللہ بن عبدالجبار الحسنی والحسینی شاذلی رحمۃ اللہ علیہ, بانی ہیں شاذلی سلسلہ کے. ان کے بیان کرنے سے پہلے میں نے امام بصیری رحمۃ اللہ علیہ کو بیان کیا, امام جزولی رحمۃ اللہ علیہ کو بیان کیا, وہ دونوں شاذلی ہیں. پیر کا تذکرہ مریدین, دو مریدین کے بعد کر رہا ہوں. وجہ یہ ہے گلستان کے دو پھولوں کو دیکھ لیا, تو جب دو پھول دیکھ لیے, ان کی خوشبو دیکھ لی, ان کی شہرت دیکھ لی, خوبصورتی دیکھ لی, تو اب گفتگو کرنا مالی پر اور بانی پر آسان ہو جائے گی. کیوں کہ شاذلیہ سلسلہ کے بانی جو ہیں وہ ابو الحسن علی بن عبداللہ الحسنی والحسینی شاذلی رحمۃ اللہ علیہ. نام پہ گفتگو کر لوں بات آسان ہو جائے, ویسے تو باقی سب آپ سمجھتے ہو. نام ان کا علی ہے, والد گرامی کا نام سید عبداللہ ہے, اور شاذلی مشہور ہوئے, سلسلہ بھی اسی نام سے مشہور ہو گیا. آپ کو شاذلی کیوں کہتے ہیں؟ دو ریزن. پہلی وجہ تو یہ ہے کہ تیونس کے اندر آپ جب چلا کاٹنے کے لیے گئے تو جس پہاڑی میں کیو میں بیٹھ کر آپ نے چلا کاٹا وہ شاذلہ علاقے کے قریب تھی, یعنی اس ویلج کو شاذلہ کہتے تھے. تو آپ نے وہاں چلا کاٹا, چلا کاٹنے کے بعد جب آپ وہاں سے روانہ ہوئے تو شاذلی مشہور ہوئے. یہ ایک وجہ ہے. دوسری وجہ یہ ہے جو مجھے زیادہ بہتر لگی, دوسری وجہ یہ ہے کہ شاذن, یہ لفظ جو ہے نا شاذ, یہ سنا ہوگا جب علم النحو علم الصرف پڑھنے لگتے ہیں, خاص طور پر علم الصرف, علم الصیغہ جب پڑھتے ہیں تو اس میں یہ لفظ اکثر آتا ہے کہ یہ شاذ ہے, یہ شاذ ہے. شاذ کا معنی کیا ہوتا ہے؟ شاذ کا معنی عربی کی ڈکشنریز کے اندر جدا, غیر معمولی, تنہا, خلاف معمول, یہ معنی ہوتے ہیں. تو آپ کو شاذلی کہنے کی ایک ریزن جو ہے وہ یہ ہوئی کہ آپ نے عبادت کی, ریاضت کی, مجاہدہ کیا, تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر آپ کو یہ ٹائٹل ملا کہ انت شاذن لی, یعنی یو آر اونلی فور می, انت شاذن لی. تو یہ لگتا ہے کہ پھر اس کے بعد, اس لیے آپ جب شاذلی کا پرونسیشن دیکھیں گے مختلف جگہوں میں مختلف ہے. پاکستان کے اندر شاذلی بولتے ہیں, آپ مصر میں جائیں, دوسری آگے دوسری سمتوں میں آپ جائیں تو تھوڑی سی تبدیلی کے ساتھ آپ کو یہ لفظ ملے گا. تو شاذلی سے شاذلی بن گیا یا شاذلہ سے شاذلی. ایک بات میں دیکھتا ہوں شاذلی سلسلے کے اندر کہ ان کے اکثر جو خلافہ ہیں, یہ مریدین ہیں, ان کی تحریریں جو ہیں وہ وظائف کی صورت اختیار کریں, لوگوں کے لیے لازمی ہوگی یا تو ان کے کورس میں یا ان کے وظائف میں. اب جیسے دیکھیے دلائل الخیرات, امام بصیری کا قصیدہ بردہ شریف, ابو الحسن شاذلی رحمۃ اللہ علیہ کا حزب البحر, ویسے تو 18 حزب ہیں لیکن جو حزب البحر کو پذیرائی ملی ہے وہ کسی اور حزب کو نہیں ملی. آپ سے کسی نے پوچھا ایک مرتبہ, کہنے لگے کہ آپ کی اتنا آپ نے علم پڑھا ہے, کتب نہیں ہے آپ کی, یعنی آپ نے کوئی کتاب نہیں لکھی, تو معلوم ہے کیا جواب دیا تھا؟ فرمانے لگے کتبی اصحابی, میرے یہ جو مریدین ہیں نا یہی کتب ہیں. اور واقعی تاریخ نے اور دنیا نے, وقت نے پھر ثابت کیا کہ آپ کا ہر مرید جو ہے وہ ایک چلتی پھرتی لائبریری تھی, یا جو لکھا
कमाल का लिख। तो शाज़लिया सिलसिला की कुछ खसूसियात हैं, शाज़लिया सिलसिला की कुछ खसूसियात हैं, हर सिलसिले की खसूसियात होती। इस सिलसिले की एक खसूसियत जो है वो बड़ी, वो इनकी तहरीरें हैं, वो वज़ाइफ, वो तहरीरें जो हैं वो वज़ाइफ की सूरत इख्तियार कर। हिज़्बुल हम्द, हिज़्बुन नूर, लताइफुल मिनन, मिनहाजुल मक्किया, दुरतुल असरार, कामुसुल लुगात, ताजुल उरूस, नफ़हातुल हरमैन, कवाकिबुद दुरिया, अनवारुल कुद्दसिया, तफसीरुल जलालैन, मवाहिबुल दुनिया, दीज आर ओनली द टिप ऑफ द आइसबर्ग। मैंने चंद नाम लिए। तो तहरीर जो है वो इस सिलसिले की वो मशहूर हुई। दूसरी खसूसियत क्या है शाज़लिया सिलसिला की, वो ये कि जहां से फैज मिलता है ले लो, ये खास एक चीज है इस सिलसिले की। बाकी सलासिल में तो ये होता है कि आदमी एक जगह रहा, अब दूसरी जगह नहीं जाएगा, लेकिन शाज़लिया सिलसिला के अंदर ये है कि वो कहते हैं कि हमारी प्यास जो है वो एक जगह पे नहीं बुझती। यहां से फैज मिला, लीजिए, आगे से फैज मिलता है वहां से भी लीजिए, जहां से फैज मिलता है लेते जाइए, ये उनका मौकफ है। वो कहते हैं कि ये जितना फैज है इसकी मिसाल और से न दो। क्यों? ये जो फैज है ये मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैज है। तो अब आप मुझे बताइए कि नबी का फैज जहां से मिलता है लेते जाइए, ये है उनका मौकफ। ये दूसरी खसूसियत। तीसरी खसूसियत कि बानी सिलसिला का ये ऐलान है कि देखो खुद को भूखा क्यों रखते हो, नियाम से खुद को दूर क्यों कर रहे हो, अल्लाह ताला ने इतनी नेमतें आपके लिए पैदा की हैं तो तुम उन नेमतों से फायदा उठाओ, लेकिन शरीयत के दायरे में रहते हुए, शरीयत के दायरे में रहते हुए और सुन्नत को अपना गाइड बनाते हुए उसकी रहनुमाई के अंदर तुम लोग जो है वो चीजों का इस्तेमाल करो और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो। ये क्या हुआ कि सारी चीजें तुम छोड़ देते हो? नहीं छोड़ो। ये इनकी तीसरी खसूसियत। 117 ममालक के अंदर शाज़लिया सिलसिला जो है वो आपको मिलेगा। पाकिस्तान के अंदर भी मुफ्ती अबू बकर साहब शाज़ली हैं, अमेरिका तशरीफ लाए थे, मेरी उनके साथ मुलाकात हुई, मुझे उन्होंने हिजबुल बहर की जो है ना वो इजाजत दी। कहने लगे हम शाज़ली सिलसिला के हैं, हम आपको इजाजत देते हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह की हैसियत जो है वो अब्दुल कादर जिलानी अल हसनी वल हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह जैसी है। जिस तरह अब्दुल कादर जिलानी अल हसनी वल हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह मशरक यानी चाइना, इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान में जैसे उनका मकाम है, वैसे ही शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह को मगरिब में यानी मिस्र, मोरक्को, अंदलुस, अरब इन इस साइड पे उनको वही मकाम हासिल है। और कुछ ने यह कहा मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह का हवाला देते हुए, कहने लगे कि इमाम शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह जो हैं ये अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से अफजल हैं। ये उन्होंने हवाला दिया मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह का। लेकिन देखिए मेरा अपना मतवा नजर जो है वो ये है कि औलिया इकराम जो होते हैं वो सबकी इज्जत करते हैं। ये वाहिद एक ऐसा शोबा है जिसके अंदर सबकी इज्जत होती है, सबको अपने से अफजल समझा जाता है। तो मैं नहीं मानता कि मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह ने कुछ ऐसा कहा हो। एक बात मेरे सुनने में आई, मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह के जो दो बच्चे थे वो जिनसे पढ़ा करते थे ताहिर बंदगी, नाम सुना होगा ना आपने, तो एक दफा मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह करीब से गुजरे तो उस्ताद को देखा तो उनसे अपने बच्चों से ये कहने लगे कि तुम्हारे उस्ताद का नाम मैंने देखा है कि खुशबख्तों में ये नाम नहीं है। बच्चे भी कुर्बान थे। क्या? कहने लगे अबू अगर आपने ये देख लिया है कि उनका नाम खुशबख्तों में नहीं है तो फिर बस खुशबख्तों में नाम डाल भी दीजिए। कहने लगे अच्छा। तो आपने तवज्जो डाली, नजर की तो देखा कि इनका नाम खुशबख्तों में नहीं आ सकता, पक्की तौर पे लिख दिया गया है कि उसमें तब्दीली नहीं हो सकती। फिर एकदम से ख्याल आया, कहने लगे कि मैंने सुना है कि अब्दुल कादर जिलानी अल हसनी वल हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह ये फरमाते हैं कि जो अल्लाह को मेरा वसीला दे के बात कहेगा तो अल्लाह ताला वो तकदीर कि जो पुख्ता है उसको भी मिटा के दूसरा लिख देगा। क्यों? अल्लाह ताला के पास तो कुदरत है ना कि अल्लाह को तो किसी ने नहीं रोका हुआ। तो उस वक्त मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह ने
अल्लाह ताला से ये दुआ की कि अल्लाह शेख सैयद अब्दुल कादर जिलानी अल हसनी वल हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह के इस जुमले का सदका, उनका सदका तो बहुत बड़ा है, इस जुमले का सदका मेरे बच्चों के उस्ताद को खुशबख्तों में शामिल फरमा दे। तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया। तो ऐसी जिनकी गुफ्तगू है उनके बारे में यह कहना कि उन्होंने तरजीह दी, खैर मैं तो मेरा मतमा नजर यही होता है कि जो मैंने चीज सीखी है, औलिया कराम एक ऐसा शोबा है कि जो हर एक दूसरे को जो है वो प्रेफर तरजीह देते हैं। अब आ जाइए कि पैदा कब हुए, तो वही मसला इख्तलाफ जो है। तो अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह की उम्र कहते हैं कि 105 साल थी, ये उन्होंने कहा। तो जब उनकी उम्र 105 साल है तो तारीख विसाल के अंदर इख्तलाफ नहीं है, 656 हिजरी में हुई। तो अगर तारीख विसाल जो है वो 656 है और उनकी उम्र भी 105 साल है, तो फिर तारीख विलादत मैंने निकाली है 551 हिजरी, 551 हिजरी में आप जो है वो पैदा हुए। आप बर्बर कौम के कबीला गोमार से ताल्लुक था आपका। इसके कबीले की 8 शाखें थी, 2 तो बर्बरी बोलते थे और बाकियों ने अरबी जुबान को इख्तियार कर लिया था। तो ये बर्बर कौम जो है ना मराको के अंदर आपको इर्द गिर्द ये ज्यादातर ये कौम मिलेगी। आप नजीबुल तरफैन सैयद हैं, कुछ सैयद होते हैं कि उनके वालिद सैयद हैं, कुछ सैयद होते हैं कि दोनों सैयद हैं, ये बड़ा मर्तबा होता है कि दोनों सैयद हों। फिर दोनों सैयद हों तो अगर दोनों इमाम हुसैन की औलाद से हैं या दोनों इमाम हसन की औलाद से हैं, मर्तबा तो बड़ा है। लेकिन वो नजीबुल तरफैन उसको बड़ा आला समझा जाता है कि हों तो दोनों सैयद लेकिन एक हजरत इमाम हसन की औलाद से हों और एक जो है इमाम हुसैन की औलाद से। तो अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह नजीबुल तरफैन हैं, लेकिन आला मर्तबा यह है कि आपके वालिद ग्रामी हसनी सैयद हैं और आपकी वालिदा माजदा हुसैनी सैयदा है। ये बड़ा आला मर्तबा और बड़ा मकाम है आपको। आपके वालिद ग्रामी सैयद अब्दुल्ला बिन अब्दुल जब्बार रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने आपका नाम अली रखा। आप नाथ मराको के करीब टतवान में पैदा हुए। आपने 7 साल की उम्र में कुरान मजीद हिफ्ज़ कर लिया। कुरान मजीद हिफ्ज़ करने के बाद फैज या फैस मराको का शहर है, आज भी बड़ा मशहूर है, वहां एक मदरसा हुआ करता था जिस मदरसा को गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड के अंदर कदीम इस्लामिक यूनिवर्सिटी करार दिया गया है। वो था मदरसा जामिया करवीजीन। तो ये कदीम यूनिवर्सिटी है, यहां से आपने इब्तदाई तलीम जो है वो हासिल की। पढ़ते गए पढ़ते गए, इल्म सर्फ, इल्म नाफ, ग्रामर, हिकमा, माकूल, मनकूल यानी कुरान, हदीस, फिक्र, तफसीर, तमाम आलूम पढ़े। तमाम आलूम पढ़ने के बाद फिर आप इराक चले गए। अब वली की तलाश करनी है, यानी किसकी, पीर साहब, पीर ढूंढना है। काफी सियाहत की, सियाहत करने के बाद कुतुब की तलाश है, पीर की तलाश है। तो आपकी मुलाकात शेख अबुल फतह वास्ती रहमतुल्लाह अलैह से हुई। कहने लगे कहां फिर रहे हो, कहां, इराक आया हूं, पीर की तलाश है, कोई पीर मिल जाए, मुर्शिद की तलाश है। तो कहने लगे मुर्शिद तो तुम्हारे इलाके में, तुम मराको को छोड़ के इराक में फिर रहे हो, चलो वापिस जाओ, जहां रहते हो वहीं है तुम्हारे मुर्शिद। कहने लगे अच्छा, आप फिर इराक से उनके कहने पर वापस मराको आए अपने शहर। मराको जब पहुंचे तो उन्होंने यह बतलाया था कि तुम जब जाओगे तो तुम्हारे शेख जो हैं वो तुम्हें वहां मिलेंगे। तो आप 25 साल की उम्र में आप वापस आए। पुराने दौर के अंदर होता यह था कि शुरू में चूंकि तालीम में लग जाते थे, 20 साल, 17, 18, 19, 20 इस तक फतवे की मकाम पर पहुंच जाते थे, मुफ्ती बन जाया करते थे। 25 साल की उम्र में आप वापिस आए, अपने शहर वापिस पहुंचते, वापिस पहुंचे अपने पीर की तलाश में। तो मालूम है सैयद अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह जब वापिस आए तो आपने पीर को तलाशा कैसे, कैसे पता चला कि ये मेरे पीर हैं? यही सवाल उन्होंने इराक में किया था, अबुल फतह से किया था कि मुझे ये तो बताओ कि मेरा पीर मिलेगा कैसे, मुझे कैसे पता चलेगा कि ये मुर्शिद है, ये कुतुब है। कहने लगे तुम जाओ, जब तुम अपने गांव पहुंचाओगे ना तो तुम जरा गौर से देखना, जिसके सर से नूर की शुआ निकलती होगी वो तुम्हारे मुर्शिद होंगे। कहने लगे अच्छा। अब ये वापिस आए, वापिस जब आए जबल आलम जहां आज मजार है, तो जब उसके नीचे पहुंचते हैं तो देखते हैं कि वो पहाड़ी जो है उसके ऊपर से नूर की शुआ जो है वो आसमान की जानिब जा रही,
अब आप पहाड़ी के ऊपर चढ़ने लगे, नीचे से बुलंदी की तरफ जाने लगे, तो क्या देखते हैं कि वहां जो हस्ती बैठी है उनका बेटा साथ है और एक बुजुर्ग थोड़ी सी अधेड़ उम्र है बैठे हैं, कुरान मजीद की तिलावत हो रही और नूर की शुआ आसमान की जानिब जा रही है। जानते हो ये कौन है? आज भी चले जाइए मराको के अंदर, मौलाई अब्दुस्सलाम बिन सुलेमान मशीश रहमतुल्लाह अलैह के नाम से दुनिया इनको जानती है। अब एक नाम आ जाए हिस्ट्री के अंदर, स्टोरी में नाम आ जाए, बात करते हुए नाम आ जाए, तो तजस्सुस होता है यार, ये कौन सी हस्ती है इनके बारे में भी मालूम हो। अगर सिर्फ नाम हो तो तलब बढ़ जाती है, इसलिए मैं तस्करा करते हुए बीच में मुख्तसर सा तस्करा करता चला जाता हूं। तो अब जब अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह का तस्करा चल रहा है तो उनके पीर का अब्दुस्सलाम बिन सुलेमान मशीश रहमतुल्लाह अलैह का तस्करा थोड़ा सा ना हो तो बात जो है ना वो तशना रह जाएगी। ये कौन है? आज शाज़ली सिलसिले के पीर कोई मामूली हस्ती नहीं है, शाही खानदान से ताल्लुक है, इनका खानदान जो है वो हुकूमत करता रहा है। तो जिनका खानदान हुकूमत करता रहा हो आदात बड़ी आला होती, मगर हुकूमत छोड़ दी। 7वीं सदी हिजरी में कबीला बनी उरूस के अंदर पैदा हुए जो घिमार नॉर्थ मोराको में रहता था। 559 हिजरी में आप पैदा हुए हैं, आप भी सादात खानदान से, इसीलिए मौलाई कहा जाता है। हर इलाके के अंदर सैयद के लिए मुख्तलिफ जो है वो अलकाबात होते हैं। पाकिस्तान के अंदर बाबा बोलते हैं, बापू बोलते हैं, किसी जगह पे शरीफ कहते हैं, शरीफों का घराना, वो असल में सादात होते हैं। किसी जगह पे मौलाई कहा जाता है, तो यहां मराको में मौलाई बोलते हैं। तो मौलाई जब बोलेंगे तो मालूम ही होगा ये सादात खानदान से। आपके वालिद ग्रामी का नाम सलमान था, सुलेमान, मगर बाद में मशीश मशहूर हो गया, इसलिए आपको अब्दुस्सलाम मशीश कहते हैं। तो मशीश जो है ये आपके वालिद ग्रामी है सुलेमान, उनका नाम मशीश पड़ गया। मशीश कैसे कहते हैं? बरबरी कौम में छोटी बिल्ली को मशीश कहते हैं, फिर आपका लकब जो है वो मशहूर हो गया। अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह के पीरो मुर्शिद जो हैं अब्दुस्सलाम बिन सुलेमान मशीश रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जब ये पैदा हुए, एक जगह मैं रिवायत पढ़ रहा था, ये जब पैदा हुए तो गैब से आवाज आई कि कुतुब जो है वो पैदा हो गया, कुतुब मराको पैदा हो गए। कहते हैं कि ये आवाज जो है अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने बगदाद के अंदर सुनी, तो आप उसी वक्त बिना कुछ इंतजार किए वहां से चल पड़े, मराको तक पहुंचे। वहां जब जबले आलम में वहां पहुंचते हैं तो अब्दुस्सलाम बिन सुलेमान मशीश, यानी इनके वालिद ग्रामी सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह, उनके यहां पहुंचे। कहने लगे मैं तुम्हारे बेटे से मिलना चाहता हूं। उन्होंने बड़ा बेटा दिखाया, मैंने नहीं ये नहीं। उन्होंने दूसरा बेटा दिखा, मैंने नहीं ये नहीं। वो तीसरे बेटे को लाया, मैंने नहीं। सारी औलाद दिखा चुके, कह लगे नहीं ये नहीं है। कहा तो हाँ एक बच्चा पैदा हुआ है अभी मेरा, तो वो बच गया। कहने लगे हाँ उसे लेकर आओ। लाया गया, आपने जब देखा तो देखते फिर हाँ इसके बारे में इत्तला हुई है, इसके बारे में निदा आई है। तो आपने अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने उन्हें गोदी में रखा, गोदी में रखे दुआ की। ये मैं रिवायत पढ़ता हूं, लेकिन मुझे जरा आदत है कि मैं देखता हूं कि जब दो का तस्करा किया गया है तो दो में क्या वक्त उम्र कितनी थी, ज्यादातर मैं ये चेक करता हूं, इससे जरा आसानी हो जाती है। तो मैंने जब देखा कि दोनों का सिम जो है वो क्या है, उम्र कितनी थी, 559 में पैदा हुए, राइट, कौन, मौलाना मौलाई अब्दुस्सलाम 559 हिजरी में पैदा हुए और अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह 470 में पैदा हुए। तो गोया के जब मौलाई अब्दुस्सलाम रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए हैं तो तब हजरत अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की उम्र 89 ईयर्स थी, 89। तो आपकी विसाल मुबारक आपका 91 में है, यानी उन मौलाई अब्दुस्सलाम की विलादत से 2 साल बाद आप दुनिया से रुखसत हुए। ये जो 2 साल हैं आप हिस्ट्री में जाके देख लीजिए, हजरत अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह के मराकबे में है, ज्यादातर खलवत नशीनी में है। तो इराक से मराको का फासला जो है 2933 माइल बनता है, तकरीबन 2933 माइल। तो रूहानियत के लिहाज से तो हो सकता है, अब ये नहीं मैं कह सकता कि वो सफर तय करके गए। तो अगर आप कहें कि रूहानियत के लिहाज से गए तो अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह के अंदर बहुत ताकत है। तो ये है सैयद अब्दुस्सलाम बिन सुलेमान मशीश रहमतुल्लाह। 7 साल की उम्र में कुरान मजीद हिफ्ज़ किया, तो मां मुरवजा आलूम पढ़े,
फिर लश्कर इस्लाम के साथ शामिल हुए और अंदलुस में जाकर जिहाद भी किया आपने। यूं तालीम और सियाहत में 40 साल गुजर गए। 40 साल के बाद अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह के पीर और मुर्शिद वापस मराको में तशरीफ लाते। वापस तशरीफ लाए तो जबल आलम में आकर आपने खलवत नशीनी इख्तियार कर ली। ये जहां आपका मजार है, बहुत बुलंदी पर जगह है, वहां आपने बैठ कर तबलीग शुरू कर दी। लोग आते, आपसे फैज लेते, आप तबलीग भी करते। उसी दौर के अंदर किसी ने मराको के अंदर झूठी नबूवत का दावा कर दिया कि मैं नबी हूं। आपने उसकी मुखालफत की। उसके पास कुछ जिन थे, वो जिन्नों से लोगों को तंग करता था। एक दफा उसने जिन्नों को बुलाया तो जिन जो है आते हुए उन्हें देर लग गई। कहने लगा तुम मेरी खिदमत में जल्दी क्यों नहीं आए? कहने लगे कि हम गुजर रहे थे एक पहाड़ी के ऊपर से, जब गुजरे हैं तो एक नूर की शुआ निकल रही थी, उसकी वजह से हमें उस नूर ने हमें उड़ा कर रख दिया। अब उसको जरा गुस्सा आया, उसने कुछ बंदे भेजे, फजर की नमाज पढ़ते हुए अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह के पीर मुर्शद के ऊपर कातिलाना हमला हुआ। फजर की नमाज के अंदर ही आपको शहीद कर दिया गया। और वो कातिल जब वापस जाने लगे तो इतनी फौक थी, वो खाई के अंदर गिरे और मर गए। तो 622 हिजरी में 63 साल की उम्र में शहादत का जाम नोश फरमाते हुए दुनिया से चले गए। वहीं आपका मजार है। लोग आते हैं, उर्स लगता है, मुलाजा कीजिए। ये रास्ता जाता है मौलाई अब्दुस्सलाम बिन सुलेमान मशीश रहमतुल्लाह की जानिब। देखिए नीचे से बुलंदी की जानिब, खैर पुख्ता सड़क बना दी गई है। अब ये मौलाई अब्दुस्सलाम देख रहे हैं अपना। अब बहुत बुलंदी के ऊपर ये मज़ार हुआ करता था, लेकिन अब तो बुलंदी लगती नहीं, इसलिए कि इर्द गिर्द जो है दुकानें बन गई हैं और बिल्कुल जैसे आप पाकिस्तान में या इंडिया में देखते हैं वही सिचुएशन है। छोटी छोटी दुकानें हैं, लोग जो हैं वो आते जाते रहते हैं, उर्स भी लगता है, मेले का जो है वो एक समा सा रहता है, सयाह लोग जो हैं वो आते रहते हैं, ज़ियारत भी करते हैं, फ़कीर हजरात भी आते हैं, दरवेश भी आते हैं दूर दराज से। यहाँ आकर जो है ये मस्जिद है यहाँ, और ये रास्ता, ये अब एक दफ़ा फिर देखिए ज़रा कि यानी ये गाँव और वो कितना नीचे है और ये कितनी, लोग जो है वो बैठे हुए, क्योंकि यहाँ हवा जो है वो बहुत तेज चलती है, इसलिए आप इनके ड्रेस थोड़े से डिफरेंट देख रहे होंगे, कान के ऊपर भी डाला होता है कपड़ा। यहाँ आकर लोग जो है हल्का बांध लेते। ये मौलाई अब्दुस्सलाम बिन सुलेमान मशीश रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार है, यानी अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह के पीर। ये जो पढ़ रहे हैं ना, ये अस्सलातुल मशीशिया जो है इसका जो है वो विर्द होता है। लोग जो है वहाँ बैठ जाते हैं, 10-10, 12-12 इससे भी ज़्यादा की टोली जो है वो बैठ जाती है, तो ये अस्सलातुल मशीशिया जो है ये पढ़ा जाता है। ये देख लिया कितना अजीम पीर है, अल्लाह ताला ने कितना मर्तबा दिया। लेकिन आप सादगी ज़रा देखिए, पहाड़ी की चोटी के ऊपर यहीं वो चिल्ला काटते थे और यहीं जो है उनका मज़ार जो है वो बना दिया गया। अब आप ज़रा देखिएगा, फिर एक दफ़ा मंजर देखिए, वो देखिए यहाँ कॉफ़ी जो है ना उसे भी पीसा, कॉफ़ी जो है वो पी जाती है, उसे पहले अच्छी तरीके से पीसा जाता है, फिर उसके बाद कॉफ़ी बनाई जाती है। सर्दी होती है, देखिए लोग ये बैठे हैं और यहाँ जो है जिक्र अजकार जो है वो चलता रहता है। बिल्कुल हवा बहुत तेज़ है, बुलंदी के ऊपर है ये बिल्कुल। और ये फिर एक दफ़ा मज़ार की जो है वो ज़ियारत कर लीजिए। और ये लोकल लोग हैं, ये जो जिन्होंने ये ड्रेस पहना हुआ है ये यहाँ के लोकल लोग हैं, और ये बाहर के जो लोग आते हैं वो ऐसे। तो जाने से पहले अब्दुस्सलाम बिन सुलेमान मशीश रहमतुल्लाह दुनिया को 3 कुतुब दे गए, सैयदना इब्राहिम, सैयदना अहमद बदावी, सैयदना अबुल हसन अली बिन अब्दुल्ला शाज़ली रहमतुल्लाह। ये 3 कुतुब दुनिया को देकर गए। तो अबुल हसन आपने सैयद अब्दुस्सलाम के बारे में सुन लिया, अब सुनिए, अब आपको समझ आ जाएगी। जब पीर के बारे में पता चल गया तो अब देखिए, अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह को मालूम हो, अब बताया गया कि जब तुम जाओगे तो नूर की शुआ निकलती होगी। आपने जब नूर की शुआ को देख लिया तो आप पहाड़ी अपने पीर के पास जाने लगे। नीचे आपने पहले वुजू किया, वुजू करके आप बुलंदी पे गए, देखा कि पीर साहब कुरान पढ़ रहे हैं, कुरान तिलावत हो रही है, आप भी समत कर रहे हैं, बेटा आपका पढ़ रहा, आप कुरान की तिलावत सुन रहे, कुरान की तिलावत जो है, अब ये हाथ बांध के खड़े हो गए, क्योंकि जो कुरान पढ़ रहा हो आप उसको सलाम नहीं कर सकते। ये बात याद रखिएगा, कुरान पढ़ आप गया सलाम अलैकुम नहीं, कुरान पढ़ने वाले को सलाम नहीं कर सकते। जो आदमी सोया हुआ है आप उसको सलाम नहीं कर सकते। जो आदमी रेस्ट रूम में बैठा है आप उसको सलाम नहीं कर सकते। जो आदमी रोटी खा रहा है आप उसको सलाम नहीं कर सकते। जो आदमी नमाज पढ़ रहा है आप उसको सलाम नहीं कर सकते। सुन लिया आपने, ये मसाइल है, मैं इनकी हिकमत पर गुफ्तगू नहीं कर रहा। तो वो
कुरान पढ़ रहे थे, सलामी किया, हाथ बांध के खड़े हो गए, लेकिन देखते हैं कि जब कुरान की तिलावत हो रही है तो आसम वो जो पहाड़ है वो भी साथ यूं हिलता हुआ नजर आ रहा। जब तिलावत मुकम्मल हुई तो आपने सलाम किया, सलाम किया तो वो कहने लगे वुजू किया है। कहा हुजूर मैं वुजू करके आया। फरमाने लगे जाओ वुजू करो। अब आप जरा देखिएगा बुलंदी और ये नीचे आए। फिर वुजू किया, वुजू करके ऊपर गए। ऊपर जब गए तो कहने लगे वुजू करके आओ। फिर नीचे आ गए, दो दफा तो वुजू कर चुके हैं, तीसरी दफा नीचे आए, वुजू करने लगे तो सोच में पड़ गए ये कौन सा वुजू है। वो भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं कि मैं अपने अज़ा को धोकर आया हूं, ये कौन सा वुजू है कि जिसका मुझे ऑर्डर दिया जा रहा है। तो एकदम से इल्का समझिए, इल्हाम समझिए, इंस्पायरेशन समझ गए। उसी वक्त अपने आजाद होने से पहले नियत करते हैं, मैंने जो कुछ पढ़ा, जो मेरे दिमाग और दिल में है, मैं सब साफ करता हूं, अब वही कुछ मैं भरूंगा जो मेरा पीर मुझे देगा। आजाद होए, धोने के बाद अब चले ऊपर। जब पहुंचे पीर के सामने, कहने लगे हां, देखते ही कहने लगे हां, तुम्हारा नाम अली है, तुम्हारे अब्बा का नाम अब्दुल्ला, तो उनका नाम बस नाम बताते चले गए, अब्दुल जब्बार। पूरा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक सारा शजरा बयान कर दिया। आप हैरान रह गए कि इनको मेरे पूरे शजरा का पता है। बैठो अब। फरमान लगे देखो, जब बकेट खाली हो तो उसमें पानी जो है वो डाला जा सकता है, जब बकेट भरी हुई होगी, अब ये ग्लास है इसमें पानी खाली हो तो पानी डाला जा सकता है, लेकिन जब जो पहले ही से भरा हुआ है तो फिर क्या डालेंगे। ये बकेट जो है, बोका जो है कुएं का, पहले से भरा हो तो क्या पानी निकालेंगे या डालेंगे। ये इशारा था इस तरफ कि वो जो तुम सोच कर आए हो मुझे मालूम है, अब क्लीन हो गया, अब हम जो चीज डालेंगे वो सही रहेगी। तो अब आपने तरबियत शुरू कर दी, आप उनके पास रहते और तरबियत शुरू हो गई। जब आदमी नया ना किसी फील्ड में जाता है ना, तो शौक होता है कि लोग मेरी जानिब आए, या हर फील्ड के अंदर लोग मेरी जानिब आए। अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह, आपके मन में यह आया कि लोगों के दिल में खुदा ताला मेरी मोहब्बत डाल दे, ये आपने सोचा। सोए आप, ख्वाब में देखते हैं कि मुर्शिद जो हैं उनसे आप कह रहे हैं, अपने पीर से, कि पीर अल्लाह से दुआ करो कि अल्लाह ताला तमाम दुनिया, ये लोग जितने हैं, इनके दिलों में मेरी मोहब्बत पैदा कर दे। तो इससे क्या होगा, जब आदमी लोगों के दिलों में तुम्हारी मोहब्बत पड़ेगी तो क्या होगा, फिर लोग तुम्हारे पास आएंगे, तो ध्यान कहां रहेगा, लोगों की तरफ, तो ध्यान तो उधर ही रहेगा। तो यह कामयाबी नहीं है कि तुम्हारा ध्यान सिर्फ लोगों की तरफ रहे, कामयाबी यह होती है कि आदमी का ध्यान अल्लाह की तरफ रहे। तो आप जरा सुनिएगा, तो उन्होंने जब यह सोचा कि शेख अल्लाह से दुआ करो अल्लाह तमाम लोगों के दिलों में मेरी मोहब्बत डाल दे, तो आपने सुना कि शेख अल्लाह से दुआ कर रहे हैं, अल्लाह लोग चाहते हैं कि लोगों के साथ मामला आसान हो, मैं चाहता हूं मुश्किल हो ताकि तू ही तू रहे। वाह, सुना आपने, यानी लोग ये चाहते हैं कि लोगों के साथ राबता आसान हो जाए, मैं चाहता हूं कि मुश्किल हो जाए, लोग मिले ही ना, ताकि हर काम में तवज्जो जो है वो परवरदिगार आलम की तरफ रहे। एक और बात, तसव्वुफ में जब हम जाते हैं वज़ाइफ के अंदर, तो इसमें आजम हर आदमी की आरज़ू होती है कि मुझे इसमें आजम मिल जाए और मैं इसमें आजम लेकर फिर काम करूं। उसका काम बताइए, वो इसमें आजम लेकर काम करना चाहता है, लोगों में मेरी मशहूरी हो, मैं दरिया चलता हुआ रोक दूं, मैं पत्थरों को तोड़ दूं, मैं मुर्दों को जिंदा कर दूं, मैं हवा को रोकूं, मैं चीजें बना दूं, इसमें आजम इसलिए लेना चाहता है। तो इसमें आजम ऐसे नहीं मिलता। एक दिन हजरत अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह के ज़हन में भी आ गया कि मुझे भी इसमें आजम मिलना चाहिए। और जिस वक्त वो ये सोच रहे थे इसमें आजम के बारे में, तो उस वक्त मौलाई अब्दुस्सलाम बिन सुलेमान मशीश रहमतुल्लाह अलैह की गोदी के अंदर उनका बच्चा उनसे खेल रहा था। तो इन्होंने जब यह सोचा कि मुझे इसमें आजम मिल जाए, तो उन्होंने एकदम से रुख मोड़ा, वो जो बच्चा मासूम खेल रहा है, रुख मोड़ के इनके शोल्डर पे हाथ रखा, कहने लगे तुम इसमें आजम क्यों तलाश रहे हो, तुम खुद क्यों नहीं इसमें आजम बन जाते, अल्लाहु अकबर जल्ला शानहु, तुम खुद अल्लाह का इसमें आजम बन जाओ। क्या मतलब, यानी देखो कि तुम अल्लाह का एक ऐसा नाम ढूंढते हो कि जिसकी वजह से सारे काम बन जाए, तो तुम खुद इतनी इबादत करो कि अल्लाह के महबूब बन जाओ, फिर तुम्हारा वसीला देके जब दे लोग तो लोगों के काम हो जाए, तुम क्यों नहीं बन जाते। अब्दुल्ला अब्दुस्सलाम बिन सुलेमान मशीश रहमतुल्लाह अलैह मुस्कुरा पड़े, मुस्कुराए तो
अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह से कहेंगे हाँ हमारे बेटे ने सही कहा, यही हम भी जवाब देना चाहते थे। यानी उनके बेटे ने, अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह के पीर के बेटा ने, कि जो अपनी बाप की गोदी में खेल रहे हैं, उन्होंने ये जवाब दे दिया। तो खुद सोचो मौलाई अब्दुल सलाम बिन सुलेमान मशीश रहमतुल्लाह अलैह का मकाम जो है वो क्या होगा। आपकी तरबियत जब मुकम्मल होगी, क्योंकि इल्म तो आगे पढ़ चुके थे, बस अब जरा तरबियत करना थी, तरबियत जब मुकम्मल होगी तो फरमा लगे अब मैं आपको इजाजत देता हूं, आप जाओ, लेकिन जाने से पहले कुछ नसाएं। तो मैं जितने भी आप लोग सुन रहे हो, ये बड़ी जरा ध्यान से सुनना इन बातों में, पेच है थोड़ा सा लेकिन सुनना। फरमाने लगे, पहली बात, जब लोगों में हो तो राज बताने से गुरेज करना, हर एक को राज नहीं बताना, जब लोगों में हो तो राज बताने से गुरेज करना, अपने दिल को उनकी मौजूदगी से दूर रखना। ये बातें बड़ी पेचीदा हैं, अपने दिल को उनकी मौजूदगी से दूर रखना, यानी लोगों के अज़दहाम, लोगों के मजमे का असर आपके दिल पे नहीं होना चाहिए। शरीयत की पाबंदी करना, इस तरह तुम रूहानियत के आला दर्जा पाओगे। ये देख लो, शरीयत की पाबंदी करना, और आज कहां शरीयत और तरीकत को जुदा समझा जाता है, कहते हैं शरीयत और है तरीकत और है। शरीयत जो है ये बीज है और तरीकत उसका जो है वो फल है। शरीयत दरख्त है, तरीकत उसका फल है। शरीयत के बगैर तरीकत कहां मिलती? नहीं मिल सकती। और अगर देखते हो तुम कि तरीकत जो है वो शरीयत के बिल्कुल उलट है, तो छोड़ दो ऐसी तरीकत को। ये बात याद रखना, तरीकत कभी शरीयत को उलट नहीं जाएगी। और फरमाते हैं तुम अल्लाह की मानोगे तो अल्लाह आसानी देगा और हिफाजत करेगा। और ये अब जुमले सुनने वाले, ऐसे लोगों की दोस्ती इख्तियार ना करना जो तेरी दोस्ती चाहते हों। है ना मुश्किल बात, आसानी से समझ में नहीं आएगी, लेकिन इस पर आप टाइम दीजिएगा। ऐसे लोगों को अपना दोस्त मत बनाना जो तेरी दोस्ती चाहते हों, ये चीप लोग होते हैं। उसको दोस्त मत बनाना जो खुद को तुझ पर तरजीह दे, कमीना आदमी है। और उनको दोस्त मत बनाना जो तुझको खुद पे तरजीह दें, लालची है कि कोई काम निकालना है। देख रहे हैं आप, बहुत पचीदा जुमले हैं, ये ऐसा लगेगा जैसे गलत है, नहीं, इस पे गौर करना है। तो फिर दोस्त किसे बनाया जाए? तो आपने फरमाया उसको दोस्त बनाना कि जब भी कोई बात हो या काम हो, जवाब में अल्लाह ही आए। अल्लाह अकबर जल्ला शानो। फरमा लगे जाओ, लोगों को सिर्फ अल्लाह की तरफ बुलाना, क्योंकि जो दुनिया की तरफ बुलाता है वो धोखा देता है, जो काम की तरफ बुलाता है और काम में लगाता है मुसीबत में डालता है, जो अल्लाह की तरफ बुलाता है अच्छी नसीहत करता है। आप वहां से ट्यूनिस आए, वहां के गौ शाजिला में आपने चिल्ला काटा और लोग आपको शाजली पुकारने लगे, फिर जबले जागवान में चिल्ला काटा, ये कड़ी रियाजत थी। यहां से हुक्म हुआ कि अब तुम तलीम को शुरू कर दो। तो अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह ने ट्यूनिस के अंदर तालीम जो है और तबलीग जो है ये शुरू कर दी। 1228 में आपने ट्यूनिस में तबलीग शुरू की, 16 साल तक तबलीग करते रहे ट्यूनिस के अंदर। और आपका तरीका बड़ा मशहूर हुआ, उमरा में, शुरफा में, फजला में, सब लोगों में आपका तरीका मशहूर हुआ। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम एक दिन आपकी ख्वाब में आए। 16 साल जब आपको गुजर गए तबलीग करते हुए, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम आपकी ख्वाब में तशरीफ लाए, कहने लगे आ अली, मैं तुझे हुक्म देता हूं कि जाओ तुम इजिप्ट, मिस्र चले जाओ। ट्यूनिस से मिस्र, तो मिस्र में जरा गर्मी थी, ख्वाब में जब देखा ना तो मिस्र में गर्मी। अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह, मैं मिस्र में जाऊंगा तो गर्मी है, साया कहां से? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में फरमाया अली तुम जाओ, मैं बादल को तेरे लिए मुकर्रर कर दूंगा कि बादल तेरे ऊपर साया करेगा। तो अर्ज की कि बादल तो होंगे, रस्ते में प्यास लगेगी। फरमाने लगे जब तू बादल को हुक्म देगा, बादल तेरे ऊपर पानी बरसाएगा। अल्लाह अकबर जल्ला शानो। फरमाते हैं फिर ये वहां से चले और आपके साथ आपके दामाद अबुल अब्बास अल मुर्सी शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह, ये पीर हैं इमाम बुसीरी रहमतुल्लाह अलैह के। वहां से फिर चले आप अस्कंदरिया पहुंचे,
आपके मुरीदीन, आपके तुलाबा, मशाइख आपके साथ हैं। आपकी उम्र तकरीबन कहते हैं कि 50 साल हो चुकी थी, कुछ चिल्लों में गुजर गया वक्त। 16 साल तो तबलीग में गुजार दिया आपने, 25 साल के थे तो जब तो मराको में गए वापस। 50 साल के करीब आपकी उम्र हो चुकी जब आप अलेक्जेंड्रिया, अस्कंदरिया में, इजिप्ट में आप पहुंचे। वहां आपने सुल्तान मिस्र की फौज में भी आपने हिस्सा लिया, लोगों ने बड़ा वरगलाया। यह बात याद रखना, जिसका नाम 500-600 साल के बाद भी जिंदा है जिसका नाम, तो समझ जाओ वो अपने दौर के अंदर हर एक की जुबान पर था। या ऐसे नहीं नाम जिंदा रहते। और जो अपने दौर में हर एक की जुबान पर है उसके हासिदीन मुखालिफ भी बहुत होंगे। तो आप क्या समझते हो अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह के हासिदीन नहीं होंगे? होंगे। उन्होंने सुल्तान को शिकायत लगाई, इसको निकालो अपनी फौज से, ये तुम्हें तबाह कर देगा, ये हमला कर देगा, कब्जा कर लेगा। लेकिन सुल्तान, इसलिए जब लोग मुखालिफत करें या आपसे किसी के बारे में बुरा कहें तो पहली बात तो यह है कि उस बंदे को ही छोड़ दो, या उस बंदे को छोड़ दो, क्योंकि औलिया के अंदर ऐसा होता ही नहीं है। औलिया पर्दा डालते हैं, ना कि पर्दा फाश करते हैं। हाँ, यह बात याद रखना। और अगर कोई ऐसा सिलसिला हो भी तो फिर रिसर्च करो, तहकीक करो, और बेहतर तहकीक यह है कि डायरेक्ट उस बंदे से बात कर लो, क्योंकि जो कोई किसी की मुखालफत कर रहा है उसकी कई वजूहात हो सकती है। हो सकता है कि उसकी कोई जाती दुश्मनी हुई हो, कोई नुकसान हुआ हो इसको जाती, हो सकता है कि इसको उससे हसद हो, हो सकता है कि इसका कोई काम ना हुआ हो, तो बहुत सी वजूहात हो सकती है। तो जब सुल्तान को यह बताया गया तो सुल्तान ने जब तहकीक की तो पता चला सिर्फ हसद ही है और कुछ नहीं। सुल्तान ने फिर आपको जमीन दी, आपने उसके 3 हिस्से किए। एक हिस्से में मकान बनाया, एक हिस्से में आपने मस्जिद बनाई, एक हिस्से में आपने मदरसा बनाया। वो मदरसे का नाम अल मदरसा कामलिया रखा, और आज अल अजहर यूनिवर्सिटी जो है वो उसी मदरसे की, वो मदरसा कामलिया की बुनियादों के ऊपर बनाई गई। तो गोया कि आप लोग ये कह सकते हैं कि सैयद अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह असल बानी हैं अल अजहर यूनिवर्सिटी के। और जब आप मिस्र में दाखिल हुए तो 1,25,000 आपके फॉलोअर्स आपके साथ, अल्लाह अकबर जल्ला शान। अब खुद अंदाजा लगाइए कि कितना शाज़ली सिलसिला जो है, कितने मुरीदीन आपके, और कितना मशहूर था, और आपने काम कितना किया इजिप्ट में। ऐसे नाम तो जिंदा नहीं है। 1,25,000 के करीब आपके फॉलोअर्स, और आपका तरीका यह था कि आप हर साल हज करने के लिए जाया करते थे। बहुत सी करामात हैं आपकी। 2 हज आपके बड़े मशहूर हुए, 2 हज। एक तो वो हज कि जब आप चले, हज आपने किया, हज करने के बाद मदीना शरीफ रवाना हुए। यह था, ऐसा तो हो नहीं सकता वली कामिल उलमा कराम ये हज करें और मदीना शरीफ ना जाएं। वो हज ही क्या कि बंदा मदीना ही ना गया। जो ही रोजा है, आजकल तो बिल्डिंग्स बन गई है ना, आप कई दफा गए होंगे, वो जो ही रोजा नजर आया, तब बिल्डिंग्स नहीं होती थी, दूर से रोजा नजर आता, जो ही रोजा नजर आया तो आपके अंदर जज्ब की कैफियत आ रही हो गई। अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह जज्ब की कैफियत आ रही, उसी वक्त पढ़ने लगे, उस जज्ब में पढ़ने लगे, सलावातुल्लाह व मलाइकातिही व अंबियाएही व रुसुलिही व जमीअ खलाइकिही व अलाका व असहाबिका अजमईन। जज्ब में, जज्ब में सलावातुल्लाह व मलाइकातिही व अंबियाएही व रुसुलिही व जमीअ खलाइकिही व अलाका व असहाबिका अजमईन। बार बार पढ़े जाते, बार बार आंखों से आंसू जाते। एकदम से फिर जज्ब की कैफियत से बाहर आए तो अबुल अब्बास मूसी, जो आपके दामाद और नायब और खलीफा, फरमाने लगे, तुमने देखा? कहा, हुजूर क्या? आप खुद अपनी जुबान से बयान फरमाइए। क्या लगे, हम जब दुरूद पढ़ रहे थे सरकार पर तो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं शहादत की उंगली का इशारा फरमाया और एक्नॉलेज, तस्लीम किया, कबूल किया हमारे सलाम को। अब लोग ये कह सकते हैं कि यह कैसे हो सकता है कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो कब्र मुबारक से अपनी उंगली का इशारा फरमाएं। तो भाई देखिए, मैं हमारा टॉपिक जो होता है वो सिर्फ लोगों को बतलाने के लिए है, लेकिन मैं एक दलील देता जाता हूं। शेख अहमद सैयद अहमद रफाई फाई रहमतुल्लाह अलैह, नाम सुना है? ये करामत उनकी बहुत मशहूर है, बल्कि उनकी करामत में सबसे ज्यादा मशहूर करामत यही है, और ये अरब में मशहूर है, अरब इलाके में, कि आप जब हज करने के लिए गए तब आपके साथ अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह भी थे। ये इनका जमाना एक ही है। ये हज करने के लिए गए तो सैयद जब हज करने हज के बाद जाते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजा पर, तो सैयदों के लिए खास उस वक्त हल्का बनाया गया था।
एक जगह थी, तो सैयद लिबास भी खास पहनते थे। वो गार्ड जो है, वो दरबान जो है, वो कहने लगा कि आप सैयद नहीं हो, आपने लिबास नहीं पहना हुआ था, वो ट्रैवलिंग में थी जो वैसे ही पहना हुआ। आपने वहीं से खड़े होके कहा अस्सलामु अलैका या जद्दी, तो रोजा अनवर से आवाज आई वा अलैका सलाम या वलदी, तुझ पर भी सलाम हो गया मेरे बेटे। यह आवाज लोगों ने सुनी तो फिर शायद क्या कैफियत तारी होगी। आपने फरमाया नाना आज आप अपने हाथ मुबारक निकालिए, मैं दोनों हाथों को फिजिकली चूमना चाहता हूं। अल्लाह अकबर जल्ला शान। किताबों के हवाले देने की जरूरत नहीं है, इतनी मशहूर तवातर के साथ ये आपकी करामत है। हजारों आदमी वहां मौजूद थे, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों हाथ मुबारक अपने कब्र अनवर से निकाले और शेख अहमद रफाई रहमतुल्लाह अलैह ने आगे बढ़कर अपने नाना के दोनों हाथों को चूमा। अल्लाह अकबर जल्ला शान। तो इसलिए मैं क्या गुफ्तगू करूं इन बातों के ऊपर। लैलतुल कद्र के बारे में इमाम अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह का बयान और आपके ईमान को मजबूत कर दे। आपके दामाद आपके खलीफा उससे ज्यादा नशीन और नायब हजरत अबुल अब्बास अल मुर्सी शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हम अपने शेख के साथ जा रहे थे, माह रमजान है, सफर करते करते खैरवान में पहुंच गए। तरावी का वक्त आया, तरावी पड़ी, कुछ इर्द गिर्द के लोग भी शामिल हुए, उन्होंने भी तरावी अदा की। तरावी अदा करने के बाद लोग तो चले गए घरों को, पीर तहज्जुद के लिए जब उठे यानी तैयार हुए नमाज पढ़े तहज्जुद की, मैंने देखा कि पीर के सर से नूर की श्वा जो है वो बुलंदी की जाने जा रही, और थोड़ी देर के बाद मैं क्या देखता हूं कि कुछ सफेद परिंदों को मैंने देखा कि वो मेरे पीर के गिर्द घूम रहे हैं। अल्लाह अकबर जल्ला शान। सुबह हमने रोजा रखा, नमाज अदा की, रोजा रखा, रोजा रखने के बाद हम लोग चल पड़े। चलते हुए रस्ते में खुद ही पूछते हैं अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह अबुल अब्बास अल मुर्सी से, देखा था रात को तुमने? हाँ हुजूर। क्या जलवा था, क्या नूर था, क्या शान और क्या मकाम। फरमाने लगे वो सफेद परिंदे तुम देख रहे थे? रस की हुजूर हाँ देखे। फरमाने लगे वो अख्ताब, गौसों, अब्दाल, औलिया, उनकी रूहें थीं, वो सब के सब मुझे मिलने के लिए आए थे। वो रात कोई आम रात नहीं थी, वो रात लैलतुल कदर थी, और ये 26वां रोजा था जब वो रात हुई बाद में। तो फरमाने लगे इस रात को मजबूती से पकड़ लो, यही लैलतुल कदर। अब जिसने दुनिया में आना है उसने जाना तो है। आप रहते थे काहिरा के अंदर, एक दिन वैसे ही सोचने लगे, कहने लगे ये फिरौन की जर जमीन और पलीत जमीन, मैं इसके ऊपर यहां रहूं? यूसुफ अलैहिस्सलाम ने भी कहा था मुझे यहां से ले जाइएगा, बस बुजुर्ग की मौज है। अल्लाह ताला ने फरमाया, ये इल्हाम समझ लीजिए कि हम आपको ऐसी जमीन देंगे कब्र के लिए और कयाम के लिए कि जहां किसी ने एक गुनाह भी नहीं किया होगा। तो आखिरी उम्र के अंदर आपने हुमैसरा में जाके कयाम किया। हुमैसरा 300 किलोमीटर है कायरा से, मक्का के रास्ते में आता है ये। जाओ हम वहां तुम्हें एक कुआं भी देते हैं, कुछ थोड़ी सी खजूरें, वो जगह तुम्हारे लिए। तो आप वहां हुमैसरा में आपने वहां जाके कयाम किया। आपको तेज बुखार हो गया, शव्वाल का महीना है, बुखार बढ़ता गया 11 आ गई, और इन दिनों में आप वसीयतें भी करते जा रहे हैं और समझाते भी जा रहे हैं। सबसे पहले आपने हिजबुल बहर ये पढ़ने का लोगों को लिए बोला कि तुम लोग मेरे बाद हिजबुल बहर को जरूर पढ़ना, और ये जो हिजबुल बहर है ये पढ़ी जाती है शाज़ली सिलसिले के अंदर, इसको लाजमी पढ़ा जाता है। कहीं तो इज्तिमा में इज्तिमाई सूरत में पढ़ा जाता है और कहीं इंफरादी अकेले में पढ़ा जाता है। आप मलेशिया में चले जाएं तो वहां सैकड़ों की तादाद में लोग बैठे होते हैं, एक साहब यूं जैसे मैं बैठा हूं ऐसे बैठकर वो हिजबुल बहर पढ़ते हैं और सब लोग जो है उसे सुनते हैं। तुर्की के अंदर इसे पढ़ा जाता है, इजिप्ट में इसे पढ़ा जाता है, और कुछ लोग तन्हाई में भी पढ़ते हैं। ये जो हिजबुल बहर है इसे आपने लाजमी करार दिया। ये हिजबुल बहर कैसे लिखी गई, बहुत मशहूर है ये दुआ। आप हज के लिए, आपको ऑर्डर आया कि हज के लिए चले, उठे चलिए हज को चलते हैं, मुरीदीन को साथ ले लिया। जब आप पहुंचे समंदर के किनारे पहुंचते हैं, दरिया नाइल पे पहुंचे आप, तो वहां देखते हैं कि जहाज ही कोई नहीं, जहाज सब चले गए। फरमाया लगे जाओ जहाज को तलाश तो करो, बाहरी जहाज तो कोई मिले? तो जहाज और जहाज वाला दोनों बूढ़े मिले, यानी दोनों कमजोर, वो ईसाई वो भी कमजोर, जहाज भी कमजोर। जहाज को जब लंगर उठाने लगे, हवा इतनी तेज चली कि जाना मुश्किल हो गया, बहुत मुश्किल हो गया। कैसे जाएं, क्योंकि हवा जो है वो आगे से पड़ रही है, जाना सामने पे, हवा आगे से पड़ रही है। 7 दिन गुजर गए, लोगों ने मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। आप क्या समझते हो कि अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह के हाथ से दीन नहीं होंगे?
चल लो, कहता है कि मुझे अल्लाह ने हुक्म दिया है कि जाओ हज करने जाओ, 7 दिन हो गया जहाज में नहीं बैठ पा रहा, 8वें दिन कैलूला फरमा रहे थे, कैलूला समझते हैं जोहर की नमाज से थोड़ी देर कबल एकदम से उठे, फरमा लगे अल्लाह ताला ने मुझे फरमाया है और दुआ तलकीन की है और तमाम मैं दुआ बोलने लगा हूं, जाओ उसे ढूंढ के लाओ और कहो कि जहाज तैयार करें। एकदम से आप उठे, अब वो दुआ पढ़ने लगे। तो ये दुआ जो है इसकी तिलावत आप लोग कीजिए। बचपन में मैंने सैयद यकूब शाह साहब बदायूनी रहमतुल्लाह अलैह से इजाज़त चाही तो बचपन में उन्होंने मुझे इजाज़त नहीं दी, दलालुल खैरात की दे दी मगर इसकी नहीं दी, लेकिन बाद में मुझे 3 जगहों से इसकी इजाज़त जो है वो मिल गई। मेरे वालिद ग्रामी इसे पढ़ा करते थे, फरमाने लगे जहाज पे बैठ जाओ। अब हवा इतनी तेज चली पीछे से, पहले तो आगे से थी, इसके पढ़ने के बाद हवा इतनी तेजी से चली पीछे से कि मौका ना मिला कि रस्सी को भी उखेड़ ले खोल ले, उसे काटा, जहाज पे बैठे और वक्त मुकर्रा हज जो है वो जाकर अदा किया। अल्लाह अकबर जल्ला शान। तो ये हिजबुल बहर जो है यह पढ़ा जाता, वैसे आप किसी वक्त भी पढ़ सकते हैं लेकिन मगरिब के बाद इसे पढ़ा जाता है। इसका इसकी ज़कात जो है वो निकालनी हो तो सफर के अंदर शुरू की जाती, 5 का जब सूरज ग्रूब होना है तो उससे पहले आपको इतकाफ बैठ जाना है और 8 के सूरज ग्रूब होने के बाद उठ जाना है, मगरिब के बाद एक दफा पढ़ना है, ईशा के बाद एक दफा पढ़ना है, चाश्त में एक दफा पढ़ना है रोजाना, और 3 रोजे रखने हैं और इतकाफ में भी बैठना है। तो ये आपने तलकीन की कि हिजबुल बहर जो है वो इसे पढ़ा जाए। मुरीदीन जो है वो जमा हुए, फरमाते हैं कि ये नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के मानिंद है, इसके पढ़ने से तुमको इज्जत मिलेगी, मर्तबा मिलेगा, भलाई मिलेगी। जितने ये बड़े बड़े मुकर्रर हैं हिजबुल बहर को जरूर पढ़ते हैं तकरीर करने से पहले, दबदबा होता है, पूरी अवाम के ऊपर वो छा जाते हैं हिजबुल बहर, और आदमी उनके सामने गुफ्तगू कम ही करता है, जलाल होता है उनका। तमाम मजमे में आपने ऐलान किया कि मेरे बाद मेरा नायब मेरा दामाद होगा और यही तुम्हारा लीडर होगा और तुम सबने इसकी पैरवी करना है। फिर आपने मगरिब की नमाज अदा हुई, उसके बाद आपने अपने बेटे शेख मोहम्मद से यह कहा जाओ कुएं से पानी लेकर। कहने लगे अब्बा कुएं का पानी खारी है, मीठा नहीं है, हमारे पास मीठा पानी है। कहा मेरे दिल के चैन, जाओ जो मैं कह रहा हूं पानी लेकर आओ। पानी लाया गया, आपके सामने पानी पेश किया, आपने पानी में से घूंट लिया, लेके आपने पानी मुंह में लेकर कुल्ली कर दी बर्तन में, फरमा लगे जाओ इस पानी को जाके कुएं में डाल। वो कुआं खट्टा था, खारा था, और जब आपका जूठा पानी उसके अंदर डाला गया वो पानी मीठा हो गया। आज तक लोग उसी से पानी पीते भी हैं और घरों में लेकर भी जाते। रात गुजर गई, 12 शवाल की सुबह फजर हो गई, फजर हुई है, फजर के वक्त आपका विसाल हो गया, आपके दामाद अबुल अब्बास अल मुर्सी शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह ने आपका जनाजा पढ़ाया, 1258 में आपका विसाल हुआ और आपका मजार आज भी मरजाए खलाइक है। मुलाजा कीजिए, ये वो जगह के जहां अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह ने आके कयाम किया और अल्लाह ताला ने कहा कि ऐसी जगह मैं तुझे दूंगा कि जहाँ किसी ने कोई गुनाह नहीं किया होगा। ये पहाड़ियों के दरमियान जगह, यहाँ एक कुआं, अब तो खैर बहुत तरक्की होगी, ये देख रहे हैं आप इर्द गिर्द पहाड़ी हैं, ये मस्जिद है, ये खानकाह है आपकी, यहीं हुजरा और यहीं आपका रोज़ा मुबारक जो है वो बना। ये अबुल हसन शाज़ली बोर्ड आप जो है वो पढ़ रहे हैं, ये मस्जिद हामिदिया, ये मज़ार शरीफ है। अब देखिए कि कितनी दूर है, ये हुमैसरा है, कितनी दूर है ये कायरा से, और इस दरवेश ने यहाँ जगह लगा डेरा लगाया है। अब देखिए कितना खूबसूरत मज़ार जो है वो बनाया गया, लोग आते हैं यहाँ आकर जो है वो विर्द करते हैं, दुआ मांगते हैं, दूर दराज से जो है लोग, एक बहुत बड़ा मेला जो है वो यहाँ लगता है। ये बात मैं आपको बता दूँ कि बहुत बड़ा मेला, बड़ा उर्स लगता है यहाँ, एक बिल्कुल ऐसा जंगल के अंदर शहर का एक समा होता है। ये गुंबद की खूबसूरती आप देख रहे हैं, ये इनसाइड है इसका गुंबद, और ये देखिए। और अगर कभी आप बाहर निकल के सारा मुलाजा करें तो आप हैरान हो जाएं कि अल्लाह ताला ने अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह को ये जो जगह अता फरमाई तो लोग जो हैं वो कितने दूर दराज से आकर यहाँ खराज अकीदत जो है वो पेश करते हैं। ये देखिए कितना खूबसूरत मंजर है आपकी कब्र का। अल्लाह अकबर जल्ला शान, अल्लाह अकबर जल्ला शान। ये जो इर्द गिर्द के लोग हैं, जो मिस्री लोग हैं ना, वो यहाँ आ जाते हैं और लाइन बना के जो है वो खड़े हो जाते हैं, और खड़े होने के बाद जो है वो फिर वो यहाँ जिक्र करते रहते हैं।
यहाँ इस जगह के ऊपर हिजबुल बहर भी जो है वो भी पढ़ी जाती है। हिजबुल बहर की तलावत अकेले लोग भी करते हैं, मिल के भी जो है वो करते हैं। इसके अलावा भी और भी बहुत से वज़ाइफ हैं जो यहाँ पढ़े जाते हैं। ये देख रहे हैं आप कितना खूबसूरत जो है वो मंज़र है। आपका मज़ार